दोस्तों, क्या आपका बच्चा भी सोते समय दांत खटखटाता है, या आपके बच्चे के सोते समय मुंह से लार गिरती है, या उसको लैट्रिन करते समय कीड़े काटते हैं? अगर इस तरह के कोई भी सिम्टम आपको अपने बच्चे में देखने को मिलते हैं तो उसके लिए बहुत ही अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन है जिसका नाम है सेंटोनिनम। इसकी 30 पोटेंसी लेनी है, इसकी 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर, 2 बूंद शाम को अपने बच्चे को पानी में डाल कर पिलानी है, जिससे बहुत ही जल्दी आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। और साथ ही अगर आपको कोई और भी समस्या है तो आप मुझे यूट्यूब चैनल के माध्यम से मैसेज कर सकते हैं, जिसका मैं बहुत ही जल्दी आपको समाधान देने की कोशिश करूँगा। धन्यवाद।